कैसे हो दोस्तों। आई होप सब बढ़िया हो गए। तो अगर आपके फोन में भी Xiaomi HyperOS का अपडेट आ चुका है तो आपको कुछ यहाँ पे बग्स देखने को मिले होंगे जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। एंड साथ ही साथ वो जो बग्स हैं वो आपको यहाँ पे सोल्व होने को देखने को मिल जाएंगे आज की इस वीडियो में, क्योंकि उन सब के लिए आपको यहाँ पे जो कुछ ऐप हैं उनको यहाँ पे अपडेट करना होता है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कुछ लेटेस्ट एप्लीकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी Xiaomi की तरफ से। एंड ये एप्लीकेशन आप लोग अगर अपडेट कर लेते हो अपने फोन में तो जो भी छोटे मोटे इशूज या छोटे मोटे बग्स आ रहे हैं आपको HyperOS के अपडेट के आ जाने के बाद या आप लोगों ने किया है अपने फोन में, उसके बाद आपको जो प्रॉब्लम आ रही है वो सब यहाँ पे फिक्स हो जाएंगी। जस्ट लाइक यहाँ पे काफी सारे यूजर्स को साउंड यहाँ पे जो है लो का एरर देखने को मिल रहा है, जिसमें कि साउंड काफी ज्यादा डिम एंड यहाँ पे लो आ रहा है अपने स्पीकर से, जो कि काफी सारे यूजर्स ने यहाँ पे नोटिस किया है। एंड इवन कुछ लोगों का यहाँ पे जो है गैलरी में जो कटआउट वाला फीचर है वो यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। काफी सारे लोगों के यहाँ पे सिस्टम यूआई में न्यू वाला विजिट सिस्टम नहीं आ रहा है। बजट डिवाइस में तो आता ही नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के फ्लैगशिप या मिड रेंज डिवाइस में भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएंगी। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड यहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशंस यहाँ पे मैंने दिए हैं ये सब डाउनलोड लिंक आप लोग कर सकते हो टेलीग्राम से, तो वहाँ पे सबके लिंक है, वहाँ से जाकर आप लोग डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। एंड वीडियो पसंद आए तो जो इस वीडियो को लाइक करना है। यहाँ पे हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देखोगे ऐप वर्ल्ड आपको देखने को मिल जाएगा। HyperOS ग्लोबल V13.21.0 आपको ये वर्जन देखने को मिल जाएगा। जैसे आप लोग इस वर्जन को अपने फोन में इंस्टॉल करोगे तो आपको कुछ यहाँ पे चीजें नई होती हुई देखने को मिलेंगी। एंड देखो इन सारे अपडेट में कुछ भी नया नहीं देखने को मिल जाता है, क्योंकि ये सारे एप्लीकेशन मैंने धीरे धीरे अपने फोन में इंस्टॉल कर लिए थे एंड कुछ भी नया नहीं देखने को मिलता है। लेकिन ये चीज जो है आपके फोन के बग्स एंड यहाँ पे जो लैग है, जो इशू आ रहे हैं छोटे मोटे, उन सबको यहाँ पे सरपास करता है, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखो IPL स्टार्ट है इंडिया में, तो IPL के साथ आपको यहाँ पे लोगो का कोलैबोरेशन देखने को मिल जाएगा। अदर कंट्री में नॉर्मल लोगो देखने को मिलेगा जो कि आपके रीजन में बिलोंग करता है। इसको अपडेट करने के बाद अब देखो काफी सारे यूजर्स को पोको के डिवाइस में, कोई सा भी पोको का डिवाइस हो, HyperOS का अपडेट आ रहा है। तो क्या हो रहा है, पिंच आउट पे टैप करें, विजिट पे टैप करें, यहाँ पे जो न्यू वाला विजिट सिस्टम है ये वाला ये यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो काफी सारे यूजर्स इसको भी यहाँ पे रिपोर्ट करते हैं। अब आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन को यहाँ पे अपडेट करना है, जो कि ऐप वर्ल्ड का आपको देखने को मिल जाएगा। पिंच आउट करना, सेटिंग पे जाना एंड यहाँ पे मोर पे जाना। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग देख सकते हो -1 स्क्रीन का आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर टैप करके आपको एक टाइम यहाँ पे वन टाइम गूगल, यहाँ पे जो गूगल डिस्कवर है यहाँ पे काफी सारे लोगों का सिलेक्ट होगा बाय डिफॉल्ट। तो आपको ऐप वर्ल्ड सिलेक्ट करना है। ऐप वर्ल्ड सिलेक्ट करने के बाद लेफ्ट साइड यहाँ पे ओपन करना है कुछ इस तरीके से वन टाइम आपको इसको स्क्रॉल करना है। एंड आप लोग यहाँ पे देखोगे फिर से पिंच आउट करके, तो आपको यहाँ पे जो विजिट वाला न्यू यूआई है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा विद न्यू विजिट सिस्टम। एंड यहाँ पे आपको जो स्टेप काउंट वाला विजिट है वो भी देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके फोन में वर्किंग करता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड अदरवाइज आप लोग बाद में इसको यहाँ पे बंद कर सकते हो। जस्ट लाइक यहाँ पे देख सकते हो मैं नन करके रखता हूँ, जो कि ज्यादा बेटर है। तो आप लोग भी इसको यहाँ पे यूज कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे शो होगा परमानेंटली, जो कि आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये जो प्रॉब्लम थी सिर्फ यहाँ पे पोको के डिवाइस में आ रही है, रेडमी के डिवाइस या Xiaomi के डिवाइस में अभी कोई ऐसा इशू नहीं देखने को मिल रहा है इससे रिगार्डिंग। और नेक्स्ट एप्लीकेशन आपको देखने को मिलता है सिस्टम लॉन्चर। अब ये सिस्टम लॉन्चर जो है सिर्फ यहाँ पे MIUI या बोल सकते हो HyperOS के जो रेडमी डिवाइस हैं उन सब में देखने को मिल जाएगा। ये यहाँ पे पोको में वर्क नहीं करेगा, जो कि सिस्टम लॉन्चर के नाम से देखने को मिल जाएगा। अब इस लॉन्चर को इंस्टॉल करने के बाद आपका डिवाइस स्मूथ चलेगा, क्योंकि काफी ज्यादा चीजें इसके साथ यहाँ पे एडवांस हो जाती हैं। एंड आपको एक नया UI के साथ आपको यहाँ पे सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी। एंड स्टार्टिंग में मैंने बोला था कोई नई चीज नहीं होगी, यहाँ पे स्मूथनेस एंड ये सारी चीज आपको इनबिल्ट देखने को मिल जाएगी। जस्ट लाइक यहाँ पे देख सकते हो काफी सारी चीजें यहाँ पे एडवांस हो जाती हैं एंड काफी ज्यादा स्मूथ आपको यहाँ पे चलता हुआ देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो काफी अच्छी तरीके से एंड काफी परफेक्टली आपको यहाँ पे ओपन होता हुआ देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पे जो वन हैंड यहाँ पे ये वाला भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि इजीली आप लोग कंटेंट सेंटर एंड ये सारी चीज को विजुअल कर सकते हो। इसके बाद आपका जो सिस्टम लॉन्चर है वो काफी ज्यादा स्मूथली एंड काफी अच्छी तरीके से आपको वर्किंग करता हुआ देखने को मिलेगा। इवन होम स्क्रीन पे जो भी एनिमेशन आते हैं ना वो परफेक्टली देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये वाले एनिमेशन एंड ये जो एनिमेशन यहाँ पे आते हैं ये परफेक्टली इस अपडेट के बाद यहाँ पे वर्क करेंगे रेडमी के डिवाइस में। अब देखो अगर आपको लो साउंड वाला यहाँ पे एरर आ रहा है या यहाँ पे आपको लो साउंड वाली प्रॉब्लम आ रही है तो आपको देखने को मिल जाएगा HyperOS MI साउंड वाली एप्लीकेशन। आपको इसको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद काफी सारे यूजर्स ने इस चीज को यहाँ पे नोटिस किया है। इवन ये चीज मैंने खुद से नोटिस की है अपने पर्सनली Redmi Note 11 डिवाइस में। HyperOS के अपडेट के बाद इसकी साउंड लो हो जाती है, जो कि पता नहीं भाई कैसे, बट इसको इंस्टॉल करने के बाद आपकी जो साउंड है वो थोड़ी बहुत यहाँ पे बेटर हो जाती है। ओरिजिनल जैसा लुक तो नहीं आता है। तो क्या करना है, इसको यहाँ पे इंस्टॉल करने के बाद आपको जाना होगा सेटिंग में।
सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे यहाँ पे आ जाना है, जो कि आप लोग देखोगे साउंड एंड वाइब्रेशन, नीचे स्क्रॉल करके जाना, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग सॉरी यहाँ पे साउंड इफेक्ट में देखना आपका Xiaomi साउंड का अगर ऑप्शन यहाँ पे टिक नहीं है तो आप लोग Xiaomi साउंड को सिलेक्ट कर लेना। एंड सब इन केस अगर किसी डिवाइस में डोल्बी एटमॉस्फेयर का सपोर्ट आता है तो डोल्बी एटमॉस्फेयर को सपोर्ट करना, क्योंकि आपके डिवाइस के लिए वो ज्यादा बेटर है। एंड अगर आपके फोन में Xiaomi साउंड का इफेक्ट है तो आप लोग इसको यहाँ पे यूज कर सकते हो। एंड कस्टम करना चाहो तो यहाँ पे कस्टम का ऑप्शन देखने को जाता है, जैसे लाइक आपको यहाँ पे कैसा म्यूजिक पसंद आता है एंड वो सारी चीजें आपको देखने को मिल जाएंगी, जो कि परफेक्टली आपको यहाँ पे वर्किंग करता हुआ देखने को मिलेगा। एडिशनल सेटिंग में जाने के बाद ये सारे ऑप्शन भी ऑन कर लेना। आपको यहाँ पे जो है 4 डायलर, यहाँ 4 जो वॉल्यूम बार हैं वो यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाता है। तो ये जो यहाँ पे ऑन कर लेना, अगर आपको लो साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है आपके फोन में परफेक्टली चलता हुआ देखने को मिल जाएगा। एंड साथ ही साथ ये जो से चेक करना कि काफी सारे यूजर्स ने यहाँ पे एक सेकंड में दिखाता हूँ, यहाँ पे यूट्यूब ओपन हम करते हैं, जस्ट लाइक यहाँ पे हम कुछ भी प्ले कर लेते हैं। यहाँ पे देखो मैंने ये यूट्यूब प्ले कर लिया। यूट्यूब प्ले करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का साउंड का ऑप्शन देखने को जाता है, इसको जो से चेक कर लेना। जो भी आप ऐप या आप लोग यूज करें उसका साउंड यहाँ पे फुल रखना है, अदरवाइज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा काफी सारे यूजर्स इस चीज को भी ऑन एंड ऑफ करना भूल जाते हैं, तो ये जो से याद रखना। लास्ट एप्लीकेशन बच जाती है HyperOS MAI, यहाँ पे AI वाला फीचर देखने को मिल जाता है। तो MAI इंजन आपको देखने को मिल जाएगा, इसको आप लोग अपडेट करोगे। अब देखो ये वाला फीचर जो है ना Redmi Note 11 में तो ऑब्वियसली यहाँ पे वर्क नहीं करता है, ये आपको वर्किंग करता हुआ देखने को मिलेगा Xiaomi यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आप लोग टैप करते हो किसी भी पिक्चर पे तो आपको यहाँ पे PNG जनरेट हो जाता है, आप लोग कॉपी एंड कट पेस्ट कर सकते हो। अब ये वाला फीचर कुछ फोनों में यहाँ पे वर्क करना बंद हो गया था, तो आप लोग अगर इसको यहाँ पे अपडेट कर लोगे तो आप लोग इसको यहाँ पे यूज कर पाओगे इस तरीके से, एंड अपने नोट एप्लीकेशन में इसको यहाँ पे परफेक्टली कॉपी एंड पेस्ट कर पाओगे, जो कि आपको देखने को मिल जाता है। एंड ये जो फीचर है यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे वर्किंग करता हुआ देखने को मिल जाएगा। जस्ट लाइक यहाँ पे काफी सारी चीजें इसके बिहाइंड यहाँ पे वर्क करती हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, पेस्ट कर दोगे एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से पेस्ट हो जाता है, जो कि देखने को मिल जाएगा। एंड ये जो है अभी बजट डिवाइस में ये वाला फीचर वर्क नहीं करता है, एंड कुछ मिड रेंज डिवाइस से भी ये फीचर वर्क नहीं कर रहा था। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपके फोन में यहाँ पे वर्किंग करने लगेगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे देखो काफी सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है, ये सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपके फोन में परफेक्टली यहाँ पे वर्किंग करते हुए देखने को मिलेंगे। एंड साथ ही साथ अगर आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो इन एप्लीकेशंस को इंस्टॉल करना, एंड अगर आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है तो कमेंट में बताना जरूर से। एंड अगर आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है या कोई भी और अदर दिक्कत आ रही है तो कमेंट में बताना, मैं उसका सोल्यूशन लेके आऊंगा। आप लोग कम कमेंट करते हो तो मैं बोल रहा हूँ आप लोग कमेंट करना, बस वही चीज कमेंट करना जो कि पॉसिबल हो। अब ये मत मांगने लगना कि भाई इसका यहाँ पे ब्लर लेके आओ विदाउट रूट। अब विदाउट रूट इसका ब्लर लाना इम्पॉसिबल है राइट नाउ। अब यहाँ पे इसको हम नहीं कर सकते, Xiaomi तो ऑब्वियसली कर सकता है, तो उनका यहाँ पे OS देखने को मिल जाता है। तो अब आप लोग यहाँ पे जोर से कमेंट करना है। एंड इसी के साथ वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।